तो दोस्तों, आप लोग देख सक रहे हैं, ये एक सैमसंग कंपनी का डिजिटल इन्वर्टर फ्रिज है, मतलब इन्वर्टर फ्रिज है सिंगल डोर। जिसका इशू यही है कि ये सब कुछ चल रहा है मगर ठंडा नहीं कर रहा है। तो इसको चेक करेंगे क्या इसका प्रॉब्लम है। तो ये 165 लीटर का सिंगल डोर इन्वर्टर फ्रिज है जो सैमसंग कंपनी का है। तो इसका इशू यही है कि ये चलता है मगर ठंडा नहीं करता है। तो हो सकता है इसका गैस लीकेज का इशू है। तो सबसे पहले इसका डीप चेंज हुआ था, पहले बता रहा कस्टमर, मतलब पहले कभी 2 साल 5 साल पहले इसका डीप लीक हो कर दिया था, तो डीप चेंज किया था। तो हो सकता है वहाँ पर ही कुछ ब्रीजिंग में कुछ डिफेक्ट हुआ हो। तो चेक कर ले रहे हैं इसको खोल के। तो देख सक रहे हैं डीप खोलने के बाद पता चला यहाँ पे थोड़ा सा तेल आया हुआ है, हल्का सा। तो यहाँ पर देख रहे हैं, चेक कर रहे हैं बढ़िया से, क्योंकि हो सकता है ब्रीजिंग किया है सही से ही, मगर हो सकता है 5 साल बाद माइक्रो लीकेज होने के कारण धीरे धीरे करके गैस यहाँ से रिमूव हो गया है। तो उसको क्या करेंगे, देखेंगे सही से। तो यहाँ पर थोड़ा लग रहा है कि यहाँ पर ब्रीजिंग जो है थोड़ा सा सही नहीं है। तो इसको फिर से ब्रीजिंग करेंगे सही से, और इसका जो पाइप वगैरह है उसको भी चेक करेंगे, पीछे में जो कंडेंसर है उसको भी चेक करेंगे, और जो मतलब इन्वर्टर है यहाँ पे तो चेक कर ही रहे हैं। तो आप लोग अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, आजम टेक्निकल सर्विस को, और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जैसे तमाम नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके और आप देख सकें। फिर इसको चालू करके देख रहे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर कोई भी साउंड होना चाहिए, अगर लीकेज हो तो हो सकता है यहाँ पे, मगर अगर वहीं लीकेज है तो पता नहीं चलेगा। तो यहाँ पे पता चला कि यहाँ पे तेल आया हुआ है, इसका मतलब जो जॉइंट है, जॉइंट के यहाँ पे ही लीकेज है। तो सबसे पहले फ्रिज को बंद कर दें यहाँ पे, और यहाँ पे ब्रीजिंग करेंगे फिर से दोबारा। डीप सही है, यहाँ पर डीप लीकेज नहीं है। डीप का जो जॉइंट है वहाँ पे ही सही से डीप में झाल नहीं दे पाया, मतलब जॉइंट, क्योंकि बॉडी जलने का डर रहता है, इसीलिए मतलब ब्रीजिंग भी नहीं कर पाता सही से आदमी। तो यहाँ पे एक ट्रिक लगाएंगे, जैसे कि बॉडी जले भी ना और ब्रीजिंग हो जाए। तो पहले यहाँ पे सही से घस लेंगे, मतलब सीरीज पेपर से। उसके बाद ही इसका जितना मतलब ब्रीजिंग करने का सिस्टम है चालू करेंगे। तो दोनों जगह पे ब्रीजिंग करेंगे वही बढ़िया से, और फिर इसको मतलब रेडी कर देंगे। तो देख रहे हैं यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एक पतीला का ढकना लेके ऊपर में रख दिए, जैसे कि जो भी हीट हो वो ढकने से ही हो, ऊपर ना जा पाए और बॉडी जले ना। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे जो पहले से जॉइंट ऑलरेडी था, जहाँ पे लीकेज का मतलब सिम्टम नजर आया था, वो हिला रहा था, वहाँ पे फिर से घस के यहाँ पे फिर से ब्रीजिंग करेंगे दोबारा। ब्रीजिंग करने के बाद चेक करेंगे, उसके बाद गैस चार्जिंग कर देंगे। तो वीडियो में आप लोग बने रहें और देखिए कैसे इसको कंप्लीट करते हैं।